स्वामी बड़ बड़ ऑफिसर को देउथिले सम्मान। यह देखि बदली गला स्त्री मन। दुईटी संतानर मां होइकि भी कले स्वप्न पूरण। स्वामी कनेस्टेबल स्त्री बनिगले IPS अधिकारी। दर्शक बंधु तमिलनाडुर ए हेउछंती एन अंबिका। मात्र 14 वर्ष बयस रे जड़े पुलिस कनेस्टेबल सह तांकर विवाह करि दिया गला। 18 वर्ष छुईला बेलकु से दुईटी पिलार मां मध्य बनि जाइथिले। केबे भाबी नथिले से जड़े IPS अधिकारी हेबे बोली, किंतु समय सबु किछि बदलाई दिए। दिने अंबिका तांको स्वामी को सह गणतंत्र दिवस रे पैरेड देखिबाकू जाइथिले। सेटारे देखिले तांकर स्वामी अन्य बड़ बड़ ऑफिसर को सैल्यूट करुथिबार। सेही मुहूर्त को देखि अंबिका स्थिर करिनेले जे से भी जड़े IPS ऑफिसर बनिबे आ एही सम्मानर अधिकारी हेबे। पैरेड रु फेरिबा परे अंबिका IPS हेबा कथा तांको स्वामी को कहिथिले। तांको स्वामी कहिथिले IPS हेबा सहज कथा नुहे, एथिपाई कठिन परिश्रम और एकाग्रता निहाती आवश्यक। एमिति कही हसरे उड़ाई देथिले स्वामी। तथापि से तांको सपोर्ट करिथिले। स्वामी को ठारू UPSC रो समस्त तथ्य नेबा परे IPS हेबा पई निष्पत्ति नेले अंबिका आ अधारे छाड़ीथिबा पाठ को पुणी थरे आरंभ करिदेले। सर्वप्रथमे से 10वीं परीक्षा पास कले, परे द्वादश एवं डिस्टेंस रे +3 रे उत्तीर्ण होइथिले। +3 पास करिबा परे UPSC पई प्रस्तुति आरंभ करिदेले। एन अंबिका तांको परिवार सह गोटे छोटिया घरे रहउथिले। परिवार संभाळिबा सह पाठ पढिबा संभव हेउ नथिला, जाहाकु नेई तांको स्वामी अंबिका को पाठ पढाइबा पई चेन्नई पठाई देले आ निजे चाकरी करिबा सह पिलांको देखासुना मध्य कले। स्वामी को सपोर्ट पाई चेन्नई रे रही अंबिका UPSC परीक्षा पाई कठिन परिश्रम करि चलिले, किंतु तांको लगातार 3 थर परीक्षा रे विफल हेबाकू पड़िथिला। UPSC रे 3 थर विफल हेबा परे तांको स्वामी तांको घर को फेरी आसीबा पाई कहिथिले, किंतु अंबिका स्वामी को शेष सुजोग मागिथिले। शेष सुजोग नै कठिन परिश्रम करिबारे लागि पड़िले अंबिका। दिन राति एक करिदेले। शेषरे 2008 रे UPSC परीक्षा रे उत्तीर्ण होइथिले। एहा सह तांको IPS हेबार स्वप्न पूर्ण होइथिला। तेबे दर्शक बंधु एभली इच्छा शक्ति थिले आपण भी सफल होई परिबे। जदि आपणकर भी किछि करिबार इच्छा अछि तेबे दुनियार सबठु बड़ समस्या थिले भी आपण को केही अटकाई परिबेनी। ब्यूरो रिपोर्ट ATV ओडिशा लाइव। LIT Luxury Institute of Technology. LIT provide a graduation course BCA, BSc Computer Science, BSc ITM and BSc Data Science in Bhubaneswar. Contact number 067425444690. LIT Luxury Institute of Technology.